फ्लॉप हो जाइए मेक इन इंडिया आउ जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर होची ता भांगी भुसुड़ी जाइए। 8 वर्ष है जीएसटी लूट होउची। प्रत्येक दिन फार्मर्स आत्महत्या करुछंती। स्मार्ट सिटी कुआडे लिभि गलानी। खाली सेतिकिरे अटकी नहांती, जीवन नेइछंती 20 रु 25 कोमल शिशुंकर। हाँ आज्ञा, आपण ठीक शुणिले, एटा मु कहूनी, प्रत्येक दिन प्रत्येक मीडिया रे एटा चिले चिले मीडिया कहउचंती मध्य प्रदेश और राजस्थान ने पाखापाखि 20 रु 25 पिलांकर जीवन जाइछि। केमिति ना कफ सिरप पी जीवन जाइछि। जेउ केमिकल को खाइले किडनी, लिवर और नर्वस सिस्टम डैमेज हबो, सेही केमिकल दिया जाई तयारी होछि पिलामानकर औषध। माने डायरेक्टली पिलामानंकु विष दिया जाइछि। ए प्रसंग रे ना प्रधानमंत्री किछि कहउचंती ना विपक्षरु किछि प्रेशर अछि। आउ राज्य सरकार को पचारिले से कहउचंती काली कथा आज काहे की पचारुछ? कौन राज्य सरकार आउ केंद्र सरकार जानी सुनी एमिति करिसंती कि? एहा पई उत्तरदायी किए? नमस्कार, जय जगन्नाथ। अक्टोबर 9 माने गतकालीर रिपोर्ट हिसाब रे कफ सिरप पी पाखापाखि 20 रु 25 निरीह शिशुंकर जीवन जाइछि। मु एई प्रसंग रे आगुरु मध्ये गोटे वीडियो प्रस्तुत करथिली। से समय पाखापाखि 11 जनकर जीवन जाइथिला, किंतु वर्तमान जहाँ न्यूज आसुची पाखापाखि 20 रु 25 जन शिशुंकर जीवन जाइछि। मध्य प्रदेश और राजस्थान रे ए घटनाटी घटिछि। जेउ पिला माने ए मेडिसिन को पीछंती तांकर एक्यूट किडनी फेलियर हेछि। डाइइथाइल ग्लाइकोल नामक एक केमिकल यूज करा जाई ए मेडिसिन टी को तैयारी करा जाइथिला, किंतु WHO अनुसार जेउ केमिकल माने डाइइथाइल ग्लाइकोल को यूज करा जाई जो मेडिसिन टी तैयारी होइछि ताहार मात्रा जेतिकी रहिबा कथा ताहा ताठारु 500 गुण अधिका मेडिसिन ने थिला। एहा कहार फॉल्ट? मैन्युफैक्चरर फॉल्ट ना डॉक्टर्स मानक फॉल्ट ना सरकार का फॉल्ट ना मेडिसिन देइथिबा पिला मानकर बापा मानकर फॉल्ट। एई कफ सिरप पी मृत्यु घटना एटा प्रथम थर पई नुहे, एटा आगुरु मध्ये होइछि। आम देशर मैन्युफैक्चरिंग कफ सिरप पी पाखापाखि आफ्रिकान कंट्री माने गाम्बिया और उज्बेकिस्तान ने 114 शिशुंकर जीवन मध्य जाइतिला। सेही समय रे इंडियन मैन्युफैक्चरर जे थिले तांकर ओनर को मध्य जेल जिबाको पड़ितिला। माने गोटे सस्ता केमिकल, ए जो केमिकल रा इंस्टेड रे से माने ग्लिसरीन यूज करी मध्य ए औषध तैयारी करि पारथांते। ग्लिसरीन रो रेट टिके अधिका होई जिबा बोली से माने डाइइथाइल ग्लाइकोल रो सब्सटेंस ता इंस्टेड डाइइथाइल ग्लाइकोल को नहीं छंती, माने जोटा DEG कुहा जाए से केमिकल टी यूज करिसंती। माने गोटे सस्ता मेडिसिन लोक माने 10 टंकार भी मेडिसिन किणुछंती, लोक माने 50 टंकार भी किणुछंती, 5000 भी किणुछंती, 5 लाख भी किणुछंती, किंतु सामान्य किछिटा पैसा पाई पिला मानकर जीवन सहित खेला जाइछि। माने मनीषर जीवन रो किछि मूल्य नाही बिजनेस आगरे। स्पेशली जेते बेले जाई सरकार को उत्तरदायित्व ऊपर प्रश्न उठिला, मीडिया रे ए न्यूज बाजिला, सेते बेले जाई सरकार एक्शन मोड रे आसिले। माने मेडिसिन प्रेस्क्राइब करिथिबा डॉक्टर को सस्पेंड करबा सहित जो पिला मानक सहित ए घटनाटी घटिछि सरकार तांको परिवार को जाई तांको 4 लाख टंका क्षतिपूरण मध्य देइचंती। गोटिए परिवार रो गोटे शिशुर मूल्य हेउछि 4 लाख टंका। एटा मु कहूनी सरकार धार्य करचंती। मु जोटा प्रथम रो कहली लैब टेस्ट रे ए जो DEG रो परिमाण रहिबा कथा 48.6% अछि। माने जेतिकी रहिबा कथा तार 500 गुण अधिका अछि। डायरेक्ट विष दिया जाउछि, पी की मरी जाओ। खाली ए गोटे कफ सिरप कथा वर्तमान उठिछि बोली एटा आमे डिस्कशन करूछंती बा मीडिया रे न्यूज बाजुछि, ए कथा नुहे। WHO रो रिसर्च अनुसार अनेक इंडियन मेडिसिन WHO स्टैंडर्ड मीट करूनी। जेमिति कि इंडिया रो पाखापाखि 395 एंटीबायोटिक्स रु 58% माने 229 एंटीबायोटिक्स WHO रो स्टैंडर्ड फॉलो करू नांती, माने सेटा खाइबा पई उपयोगी नुहे। सेही भली अनेक फार्माक्यूटिकल माने मेडिसिन गुडा जोटा रही आमर इंडिया रे भी गोटे टेस्ट हुए प्रत्येक वर्ष। प्रत्येक समय रे से माने कंपनी माने मैन्युफैक्चर कला परे से माने सेफ्टी स्टैंडर्ड मीट करूछंती कि नाही, एटा सेफ्टी कि नाही खाइबा पई सेटा इंडिया रे गोटे टेस्ट हुए। गोटे संस्था अछि CDSCO, से संस्था अंडर रे एटा टेस्ट होई थाए। CDSCO माने सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन। यही अंडर रे सेफ्टी टेस्ट होता है, तापर मेडिसिन टी सेफ्टी स्टैंडर्ड पास कला परे मार्केट को छड़ा जाता है। यही जो सेफ्टी स्टैंडर्ड मीट करने पाई किछि ड्रग्स लास्ट ईयर अप्लाई करथिले 243 ड्रग पाखापाखि अप्लाई होइतला। सेथिरु 8टी ड्रग एमिति थिला
जोटा कंप्लीटली यूज करहबनी माने कंपनी एते से माने नेग्लिजेंस एते से माने डेयरिंग हो जाइछंती माने जोटा कंप्लीट विष ताको टेस्ट करिया को पठै दउछंती माने सेमानकर साहस केते आपण भाबंतु ता माने एटा प्रथम थर होनी एटा बार बार होई आसुची मैन्युफैक्चर माने तांकर तो से माने प्रॉपर तांकर रिसर्च एंड डेवलपमेंट होथिबा प्रॉपर R&D रे से माने गोटे मेडिसिन तयारी करथबे एमिति नुए कि गोटे किछि भी तयारी करके मार्केट को छाड़ी देले ता माने को से माने जानि सुनी मार्केट को एमिति केमिकल्स देई एलोपैथी मेडिसिन तयारी करछंती एमिति कि आपण माने लास्ट ईयर गोटे न्यूज़ सुनिथिबे 2024 रे पैरासिटामोल जोटा आपण डेली लाइफ रे टिके थंडा जर है आनी खाऊँगी सी भी ए स्टैंडर्ड मीट करूना WHO स्टैंडर्ड मीट करूना गोटे सस्ता मेडिसिन जोटा डेली लोक मैंने यूज करा भी स्टैंडर्ड मीट करूना मेडिसिन गुड़िकर मीडिया रे काली आप देखिथे विभिन्न रिपोर्ट आसूची मेडिसिन सब इलीगल फैक्ट्री बसुची डुप्लिकेट मेडिसिन तैयारी होची एही कंपनी ए जो मेडिसिन ना नांटी थिला कोल्ड्रिप कफ सिरप ए जो कफ सिरप रो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अछि से कंपनी रो ओनर रघुनाथ गोविंदन जे कि तमिलनाडु रो अरेस्ट मध्य ताको करा जायछि किंतु एठी म कहि रखुची कफ सिरप रो होछि मार्केट 1.CR रो केवल कफ सिरप रो मार्केट माने 1,50,00,000 रो होछि कफ सिरप रो खाली गोटे मेडिसिन रो मार्केट ता माने केते कफ सिरप्स बुलुथिबा आपण मीडिया रे देखि परिबे ए केस हबा परे पाखा पाखी लास्ट 6 वीक्स भितरे लास्ट को 20 रु 25 दिन भितरे बा लास्ट मासे भितरे एही कफ सिरप मार्केट रे 500 रु 600 कफ सिरप बिक्री होइछि गोटे मार्केट रे अच्छा आपण कहबे एमिति जदि मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी आसुची ताले आमे मार्केट रे मिलुची दुकान रे मिलुची डॉक्टर प्रेस्क्राइब करूछंती ताले आमे काहे कि खाइबुनु आमे केमे जानिबो एटा विष बोली आपण गोटी मेडिसिन किनिला बेले तार पछे गोटे बारकोड थाए आपण से बारकोड को स्कैन करी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी विषय जानि पारिबे आ को इंग्रेडिएंट्स रहउची सेटा मध्ये आपण गूगल रे सर्च करी जानि पारिबे किंतु एटा मु जो कहूची एटा समस्त पे फ्रूटफुल नुहे काहे कि जने पढ़ा लेखा लोक ही एति के करि पारिबो किंतु जटे जने अनएजुकेटेड जे जाई अनेक समय रे आमे डॉक्टर को कंसल्ट न करी मेडिकल शॉप रो मध्ये मेडिसिन नै आसंती सी कोन स्कैन करिवो सी केमिति देखिबो तेणु गोटे मेडिसिन गोटे गवर्नमेंट हिसाब रे गोटे स्टैंडर्डाइजेशन हो ए मेडिसिन ए डिजीज पई ए मेडिसिन आ ए मेडिसिन ही लोक माने खाइबे जो मल्टीपल कंपनीज आसुचे मल्टीपल कंपनी गोटे रोगर 10टा मेडिसिन नै के आसुचंती तेणु या पई सब कंफ्यूजन हेची ए माने कंपटीशन माने ताकर बिजनेस को बढ़ाया पई जदी 5 टंका रे मिलुछ हमें 3 टंका रे सेम मेडिसिन तयारी कर देबो हेले कि सेत्र गोटे सस्ता केमिकल दियंतु से माने सेटा तांको किछि फरक पड़ू नाही अच्छा ए जो घटनाटी हैला जो 20 रु 22 जन जीवन गला तापर तो मुख्यमंत्री को प्रश्न करा जाइथिला गतकाली से कहउचंती जा हबा कथा एतो तो पुराना कथा जा हबा कथा हमें करि दैछु माने हमें 4 लाख टका देई दैछु पिल्ला मानकु आउ काहे आ कोई प्रश्न पचारुछ ए कहउचंती मध्य प्रदेश रा मुख्यमंत्री एपटे या एक्जाक्टली रेस्पॉन्सिबल किए या रेस्पॉन्सिबल होचन गवर्नमेंट रेगुलेटर्स माने गवर्नमेंट रो जो संस्था कथा कहली CDSCO सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ए ऑर्गेनाइजेशन कंप्लीटली रेस्पॉन्सिबल WHO मध्य कहिची CDSCO ही यहाँ रेस्पॉन्सिबल कहीं सेफ्टी स्टैंडर्ड से माने ही डिसाइड करती तेणु बिना सेफ्टी स्टैंडर्ड मेडिसिन टी मार्केट को आसिला किपरि ए जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो बा सरकार विभिन्न डिपार्टमेंट्स हो जो माने ए कफ सिरप केस रे संश्लिष्ट अछंती बा ए कफ सिरप केमिति कोन सेफ्टी स्टैंडर्ड पास होईची बा तांको लाइसेंस दिया जाईची मेडिसिन टी मार्केट रे बिक्री होईची एमानकु दंड कोन दिया जीवो एमाने खाली सेतिकी भूल करी नाहंती कफ सिरप बिक्री करछंती आंकर सबुठु जघन्य अपराध हैला एमाने गोटे बापा माँ हाथ रे गोटे छुआटी को मारी छंती माने गोटे माँ प्रत्येक दिन भाबिब सोईक उठिले मु निजे विष पियाई मो छुआ को मारिछि आपण माने कमेंट बॉक्स माध्यम रे आपण मानकर मतामत जणांतु एई अपराधी मानकर दंड कोन नमस्कार जय जगन्नाथ।